অ্যাসোসিয়েটেড চ্যারিটেবল ট্রাস্টের রক্তদান শিবির অ্যাসোসিয়েটেড চ্যারিটেবল ট্রাস্টের চব্বিশতম রক্তদান শিবির অনুষ্ঠিত হল রবিবার তেইশে জুন এই রক্তদান শিবিরে মূল উদ্যোক্তা ভিব্রা বন্ধু অ্যান্ড শ্রী রতপুরা সরকার ভক্তমন্ডল কলকাতা এই স্বেচ্ছায় রক্তদান শিবিরে বহু মানুষ রক্তদান করেন উদ্যোক্তাদের পক্ষ থেকে বলা হয় তাদের টার্গেট পাঁচশো জনের রক্তদান এই রক্ত বহু মানুষের জীবন ফিরিয়ে দেবে তাই রক্তদানের কোনো বিকল্প হয় না বহু মানুষ স্বেচ্ছায় রক্তদান করতে এগিয়ে আসেন আমাদের কাজ হলো সেই মানুষগুলোকে রক্তদান করার সুযোগ করে দেওয়া কলকাতার বিয়াল্লিশ নম্বর ওয়ার্ডের পৌর পিতা মহেশ শর্মা বলেন তিনি রক্তদান করে খুবই আনন্দ পান প্রত্যেক মানুষকে বছর অন্তত একবার রক্ত দেওয়া উচিত এতে একদিকে নিজের শরীরে ভালো থাকবে আবার একটা বড় সামাজিক কাজও করা হলো সেই রক্ত লাগাতার চব্বিশ বর্ষ সে রক্তদান শিবির হো রা বিনা কি গিফট কে বিনা কি কার্ড বিনা কি বিজ্ঞাপন মালা মাইক মঞ্চ सब एक परिवार की तरह लोग यहाँ आते हैं स्वेच्छा से आते हैं और खुद निजे स्वतः स्फूर्त भाव से रक्तदान करते हैं 24 वर्षों में हमने पिछले साल तक 7,900 रक्तदान करवा दिए थे इस साल आज 500 का टारगेट है अब तक 400 पार हो चुके हैं अगले बार 25वां साल है और हम 10,000 की संख्या अगली बार पहुंचाएंगे पूरा सारा बोचोर हमारे बनवारी लाल सोती অ্যাসোসিয়েটেড চ্যারিটেবল ট্রাস্টের উদ্যোগে আমরা সারা বছরে চার পাঁচখানা ব্লাড ডোনেশন করি সেগুলো ছোট ছোট হয় পঞ্চাশ একশো কিন্তু এই যে আজকে ব্লাডটা দিচ্ছি আমরা এটা পাঁচজন আমার কালেকশন সেন্টার রয়েছে তার মধ্যে ওয়েস্ট বেঙ্গল গভর্নমেন্টও আছে কমান্ড হসপিটালও আছে মারবাড়ি রিলিফ সোসাইটি আছে লয়েন্স আছে বরুকা আছে তো এরা বিভিন্ন যারা जब तक ज्यादा दरकार आखने सप्लाई कर पाँच सौ ब्लड देवर माने होलो पंद्रह सौ जो पेशेंट के हम करते वैसे तो मैं हर साल आता हूँ एंड बहुत अच्छा फील हो रहा है एंड आज स्पेशली ज्यादा अच्छा लग रहा है क्योंकि आज हमारे आर्मी के लोग हैं तो आई फील वेरी प्राउड एंड फीलिंग नाइस दैट कि हम आज ये हमारा ब्लड किसी आर्मी ग्रुप में यूज होगा तो ये बहुत अच्छा लग रहा है कुछ भी भी लोग सोचते हैं कि ब्लड देने में कुछ तकलीफ हो जाए आपको ब्लड दे रहे हैं आ, क्या आपको तकलीफ लगता है? नहीं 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 एकदम भी नहीं कोई तकलीफ नहीं है एंड ब्लड देना आ, अपने दूसरों के लिए तो अच्छा है ही लेकिन हिमसेल्फ के लिए भी अच्छा है बॉडी के लिए बहुत अच्छा है ये वापस से सर्कुलेशन बनता है ब्लड का ये हार्ट के लिए बहुत अच्छा है तो आई थिंक हर इंसान को साल में एक बार कम से कम एक बार तो ब्लड देना ही चाहिए एक सोशल सर्विस के हिसाब से भी एंड हेल्थ के हिसाब से खुद के लिए भी एंड किसी को हेल्प करने के हिसाब से भी ये बोलेंगे जिन्होंने रक्त दिया है उनका अभिनंदन और स्वागतम ये बाइट हमसे नहीं ले आप रक्त जो दे रहे हैं उनसे लीजिए तो और अच्छा लगेगा लेंगे। आप ये बताएं कि कितने लोगों का है। आज टारगेट पांच सौ आदमी का टारगेट है जिसके अंदर साढ़े तीन सौ कंप्लीट हो चुका है डेढ़ सौ और है वो कंप्लीट हो जाएगा तीन बेटी रक्तदान एक बंगाल में उत्सव के रूप में बनाते हैं दान के रूप में नहीं बनाते इसलिए बंगाल हमेशा रक्त उत्सव के रूप में रक्तदान मनाती है रक्तदान नहीं और सब मन खुश होकर रक्तदान कर रहे हैं इसलिए ये एक रक्तदान उत्सव है